से एक बाइक आई जिसके इंजन से बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रही है और गाड़ी चलते चलते बंद हो जाती है। फिर हमने इसका ऑयल नट खोला तो देख सकते हैं आप, इसमें एक भी ऑयल नहीं निकला, जिसकी वजह से ये गाड़ी गर्म होकर बंद हो जा रही थी। फिर हमने इसका ऑयल नट प्रॉपर तरीके से टाइट कर दिया जिसमें से इसका ऑयल लीक ना हो। फिर हमने इसमें कैस्ट्रॉल का GTX ऑयल डाला जो कि 1 लीटर का होता है। 1 लीटर का ऑयल इसलिए डाला क्योंकि इसमें एक भी ऑयल नहीं था। फिर इसका हमने कैप अच्छी तरीके से टाइट कर दिया और प्लास की मदद से और भी अच्छी तरीके से टाइट कर दिया। फिर चाबी ऑन करके हमने बाइक जब स्टार्ट करी, देख सकते हैं बाइक स्टार्ट हो गई और आवाज़ धीरे धीरे और भी कम हो जाएगी। इस तरह की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर